नमस्ते, मैं हूँ गिरीश सिद्धराम शिंदे और आज के इस स्प्लिट एसी के आउटडोर यूनिट के इंस्टॉलेशन के टॉपिक में आप सभी का स्वागत है। आज के इस टॉपिक में हम लोग स्प्लिट एसी का जो आउटडोर यूनिट होता है उसको जो हम इंस्टॉल करते हैं तो उससे रिलेटेड 60 इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है उसको डिस्कस करने वाले हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है कि स्प्लिट एसी का आउटडोर यूनिट जहाँ पे भी लगाते हैं तो वो जो जगह है वो एकदम फर्म होनी चाहिए, मतलब मजबूत होनी चाहिए। तो कौन सी जगह होती है जहाँ पे स्प्लिट एसी का आउटडोर यूनिट हम लोग लगवाते हैं नॉर्मली? तो टेरेस पे आप लगा सकते हो, ओके। उसके बाद में जो विंडोज़ के ऊपर छज्जा होता है तो छज्जे में आप लगा सकते हो। गैलरीज होती है, गैलरीज में आप इंस्टॉल कर सकते हो। और इसमें से कुछ भी नहीं है तो वॉल में हम लोग क्या करते हैं, एंगल ब्रैकेट लगाते हैं और एंगल ब्रैकेट लगा के उसको भी अच्छी तरीके से फास्टन करना होता है, मजबूती से लगाना होता है और फिर इसके ऊपर हम लोग आउटडोर यूनिट लगा सकते हैं। तो वो जो भी सरफेस है जहाँ पे भी ये यूनिट लगने वाला है वो इतना मजबूत होना चाहिए कि उसका वजन झेल सके, आउटडोर यूनिट का वजन उसने झेलना चाहिए। साथ ही में जब भी आउटडोर यूनिट लगाते हैं तो उसके साथ में रबर पैड्स आते हैं, ओके। तो रबर पैड को लगाना बहुत ज़रूरी है। तो रबर पैड बेसिकली क्या करता है, जो वाइब्रेशन होती है मशीन की उस वाइब्रेशन को एलिमिनेट करता है। फॉर एग्जाम्पल अभी जो आउटडोर यूनिट है उसमें कंप्रेसर होता है और कंप्रेसर जब कंटिन्यूस चलता है तो मशीन में वाइब्रेशन क्रिएट होती है। अब उस वाइब्रेशन को कम करने का काम कौन करता है? ये रबर पैड्स करते हैं। अगर ये रबर पैड्स हम यूज़ नहीं करते तो सब मेटालिक पार्ट्स है ना, तो वाइब्रेट करेंगे और वाइब्रेट करने से क्या होता है, ये जो कॉपर की ट्यूबिंग अंदर होती है तो उसमें जो ब्रेजिंग होता है वो ब्रेजिंग जॉइंट वीक हो जाता है और वहाँ पे लीकेजेस आ सकते हैं और इसको प्रिवेंट करने के लिए रबर पैड का यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है। सेकेंड रूल क्या कहते हैं, जहाँ पे भी आउटडोर यूनिट लगाया जाता है वहाँ पे फ्री एयर फ्लो होना चाहिए। मतलब आउटडोर यूनिट हम लोगों ने अगर टेरेस पे लगाया है तो यूनिट के आजू बाजू में क्या होना चाहिए, फ्रीली हवा अंदर जानी चाहिए। उतनी जगह होनी चाहिए कि हवा अंदर जा सके और जो यूनिट से हवा बाहर निकलती है वो बाहर निकलने के लिए भी जगह होनी चाहिए। ऐसे नहीं कि यूनिट है और उसके सामने से हवा बाहर निकल रही है और सामने 1 फुट पे दीवार आ गई तो वो जो गर्म हवा है उसको जाने के लिए जगह नहीं मिलेगी। तो जहाँ पे भी हम लोग आउटडोर यूनिट लगाएंगे वहाँ पे ध्यान रखें कि आजू बाजू में फ्री स्पेस होनी चाहिए ताकि हम आसानी से काम भी कर सके। वहाँ पे कुछ मेंटेनेंस का काम करना है, आपको सर्विसिंग करना है तो वो भी आसानी से हो जाए। और सेकेंडली हवा का भी फ्री फ्लो वहाँ पे होना चाहिए। आगे पॉइंट क्या दिया है, आउटडोर यूनिट शुड नॉट एक्सपोज टू सन। मतलब आउटडोर यूनिट के ऊपर डायरेक्ट सनलाइट नहीं आनी चाहिए। इसका रीज़न क्या है, मान लो हम लोग ने एक आउटडोर यूनिट लगाया कहीं पे, ओके, एंगल ब्रैकेट है और इस एंगल ब्रैकेट पे हमने ये समझो वॉल है, यूनिट लगा दिया, ओके। और यहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट आ रही है, सनलाइट जो है डायरेक्ट इसके ऊपर आ रही है। अब क्या होता है, आउटडोर यूनिट को हीट को बाहर निकालना होता है, ओके। अब सनलाइट जब डायरेक्ट आती है तो यहाँ का टेम्परेचर बढ़ जाता है, ओके। मान लो यहाँ का टेम्परेचर बढ़ के हो गया 40 डिग्री सेल्सियस, क्योंकि डायरेक्ट सनलाइट आती है, 40 से ज़्यादा भी हो सकता है, ओके। और इसको क्या करना है, हीट को रिजेक्ट करना है। अब 40 टेम्परेचर अगर होगा तो कंडेंसिंग यूनिट इतनी इफेक्टिवली हीट को रिजेक्ट नहीं कर सकता। लेकिन अगर यही कंडेंसिंग यूनिट अगर छाँव में लगा हुआ है, ओके, मान लो वॉल है, एंगल ब्रैकेट है यहाँ पे और आजू बाजू का टेम्परेचर है मान लो 32 डिग्री सेल्सियस। अब क्या हो जाएगा, 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर ज़्यादा है, इस छाँव में तो यहाँ पे टेम्परेचर क्या है, 32 डिग्री सेल्सियस। अब कंडेंसर जो है एटमॉस्फेयर को आसानी से रिजेक्ट, हीट आसानी से रिजेक्ट कर सकता है, क्योंकि रूल क्या है, हीट ऑलवेज फ्लो फ्रॉम हाई टेम्परेचर टू लो टेम्परेचर। तो जो वातावरण है उसका टेम्परेचर कम होना बहुत ज़रूरी है और उसको कम करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी है कि जो आउटडोर यूनिट है उसको धूप में नहीं लगाना है। अगर पॉसिबल नहीं है, समझो कोई ऑप्शन ही नहीं हमारे पास में, तो एटलीस्ट हम क्या कर सकते हैं, वॉल जो है उसको एक शेड लगा सकते हैं ऐसे, ओके। शेड लगा देंगे तो क्या होगा, ये जो सन है, सनलाइट जो शेड के ऊपर आएगी और डायरेक्ट यूनिट के ऊपर हीट नहीं करेगी सनलाइट। तो ये जो जगह होगी उसका टेम्परेचर हल्का सा कम हो जाएगा जिससे कंडेंसिंग यूनिट आसानी से हीट को रिजेक्ट कर सकता है। तो डायरेक्टली सनलाइट में कंडेंसिंग यूनिट को नहीं लगाना है। अगर कोई ऑप्शन नहीं है तो वॉल में एक शेड लगा दो जिससे कि कंडेंसिंग यूनिट के ऊपर डायरेक्टली हीट नहीं आनी चाहिए। चौथा पॉइंट है, जो भी आउटडोर यूनिट आप लगाओगे वो इजीली एक्सेसिबल होना चाहिए। मतलब वो इजीली वहाँ पे जाने के लिए जगह होनी चाहिए, ओके। अगर जगह नहीं है तो आपको उस तरीके का कुछ तो प्लेटफॉर्म बनाना चाहिए कि वहाँ पे जाके हम खड़े रह सकते हैं और काम कर सकते हैं। कई बार मैंने देखा इंस्टॉलेशन कुछ ऐसे किया जाता है कि वहाँ पे मतलब जा ही नहीं सकते। अब प्रॉब्लम क्या होता है, इंस्टॉलेशन करने वाला इंस्टॉलेशन करके चला जाता है और सर्विस टीम कई बार अलग होती है। तो इंस्टॉलेशन वाला अपने हिसाब से करके चला जाएगा और जब सर्विस टीम आती है तो सर्विस टीम को वहाँ पे जाने के लिए जगह ही नहीं होती है, ओके। तो आपको क्या करना है, ऐसे इंस्टॉलेशन करना है कि वहाँ पे इजीली हम जा सकते हैं, क्योंकि आगे जाके मशीन में प्रॉब्लम आने वाली है। आपको मशीन की सर्विसिंग करनी है, मशीन की फैन मोटर खराब हो जाती है, अदर कंपोनेंट खराब हो जाते हैं, उसको निकालना है, नए कंपोनेंट वहाँ पे लगाना है, ओके।
तो इस तरीके से सर्विसिंग होगी, गैस चार्जिंग होगी, कुछ ना कुछ काम वहाँ पे होता है। और अगर वहाँ पे एक्सेसिबिलिटी नहीं है, वहाँ पे हम जा नहीं सकते और काम नहीं कर सकते, तो उस इंस्टॉलेशन का कुछ मतलब नहीं है। तो मशीन रिपेयर नहीं होती और कई बार सर्विस टेक्नीशियन ठीक से उसको रिपेयर नहीं कर पाता या ऐसे ही छोड़ के चला जाता है। तो वैसा ना हो इसके लिए आपको जब इंस्टॉलेशन करते हैं तो ऐसी जगह चुननी है कि जहाँ पे इजीली जा सकते हैं हम लोग और वहाँ पे काम कर सकते हैं। अगर कई बार ऐसा होता भी है कि वहाँ पे इजीली मतलब जा नहीं सकते, जैसे हायर फ्लोर हो गया, कहीं पे 25th फ्लोर वगैरह, वहाँ पे आपको इंस्टॉलेशन करना है, ओके, तो वहाँ पे तो वॉल पे हम लोग एंगल्ड होके निकल के आ नहीं सकते। तो आपको क्या करना होता है, वहाँ पे प्रॉपरली वेल्डर को बुलवा के एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करना होता है, ताकि जो यूनिट लगने के बाद में भी आदमी वहाँ पे खड़ा रह सके और आसानी से काम कर सके। और यूनिट को निकालने के लिए भी मतलब आसपास में विंडो वगैरह कुछ तो होनी चाहिए, ऐसा कुछ प्रोविजन करके आपको वहाँ पे इंस्टॉलेशन करना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट पॉइंट है, यूनिट शुड नॉट बी फेस ईच अदर, मतलब यूनिट जो है एक दूसरे को फेस नहीं करना चाहिए। अब इस केस में क्या होगा, दोनों यूनिट देखो बिल्कुल आमने सामने, तो बिल्कुल आमने सामने नहीं होने चाहिए, ऑफसेट में होने चाहिए। एक यूनिट अगर यहाँ पे लगा हुआ है तो 3 फीट का 4 फीट का डिस्टेंस छोड़ के दूसरा यूनिट लगना चाहिए, ताकि ये जो यूनिट गर्मी फेंक रहा है और वो जो यूनिट गर्मी फेंक रहा है उसमें कुछ तो गैप मिले वहाँ पे। अभी बिल्कुल सामने सामने होने के बाद क्या होगा, ये जो है अपनी गर्म हवा इस यूनिट के ऊपर फेंक रहा है, ये अपनी गर्म हवा इस यूनिट के फेंक रहा है, तो ये जो पूरा जोन है वो वहाँ पे हाई टेम्परेचर जोन क्रिएट होता है और इन दोनों भी यूनिट को जो कूल एयर मिलनी चाहिए वो कूल एयर नहीं मिलती और दोनों यूनिट ठीक से काम नहीं करते। दूसरा होता है टेरेस पे, अगर आप देखोगे तो कई सारे यूनिट्स होते हैं और कई बार यूनिट ऐसे लाइन से लगाए जाते हैं, तो क्या हो जाएगा, ये जो अब यूनिट अपनी गर्म हवा इसको फेंकेगा, ये इसको फेंकेगा, तो यहाँ पे जो है सारे यूनिट को शायद ये यूनिट ठीक से चल भी जाए क्योंकि उसको फ्रेश एयर कूल एयर मिल रही है, लेकिन बाकी यूनिट जो है उसके परफॉर्मेंस में असर पड़ेगा। तो आपको ऐसे एक दूसरे को फेस करने वाले यूनिट नहीं लगाने। तो कैसे लगाने, इस तरीके से यूनिट लगाने, हर एक यूनिट जो अपनी हवा को सामने फेंक रहा है, इसके बीच में भी गैप होगा, ओके। अब इसका डिटेल वीडियो बनाया जाएगा जहाँ पे मैं आपको डिस्टेंस वगैरह क्या होता है इसको भी एक्सप्लेन करूँगा। जस्ट अभी मैं आपको एक ओवरऑल दे रहा हूँ इसका कि कैसे इंस्टॉल किया जाता है और उसका लोकेशन कैसा होना चाहिए, ओरिएंटेशन कैसे होना चाहिए, ये इस वीडियो में आपको मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे गैप डालेंगे 3-3 फीट का, तो क्या हो जाएगा, ये जो यूनिट है इसकी हवा आसानी से निकल के जाएगी, ये भी यूनिट इसकी हवा आसानी से निकल के जाएगी। अगर आप लाइन से लगाते हो तो बाकी यूनिट जो है उसकी परफॉर्मेंस पे असर पड़ता है, जिससे कि इंडोर यूनिट में बिल्कुल भी कूलिंग नहीं होती है। तो आप ऑलवेज ध्यान रखो कि सामने सामने यूनिट नहीं लगाने, या फिर ऐसे भी लाइन में यूनिट कभी नहीं लगाने। ऐसे यूनिट अगर लगाने तो ऑफसेट में लगाने, 3-4 फीट का गैप छोड़ के लगाना है। और अगर इस टाइप से टेरेस पे यूनिट लगाने तो आप सामने की ओर हीट को रिजेक्ट करना है और ऐसे लाइन से आप यूनिट को लगवा सकते हो। आगे इन्होंने दिया मैक्सिमम डिस्टेंस बिटवीन आईडीयू, मतलब इंडोर यूनिट एंड आउटडोर यूनिट शुड नॉट बी मोर देन 15 मीटर। मतलब एक इंडोर यूनिट हो गया या आउटडोर यूनिट हो गया स्प्लिट एसी का, तो इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो मिनिमम होना चाहिए, जितना कम से कम रखोगे उतना अच्छा है। अगर ज़्यादा से ज़्यादा रखने की नौबत आई तो आपको 15 मीटर से ज़्यादा डिस्टेंस नहीं रखना है। या कई बार मैन्युफैक्चरर जो होते हैं वो रेकमेंड करते हैं कि 2 यूनिट के बीच में कितना गैप होना चाहिए, तो उतना ही आपको गैप रखना है। उससे ज़्यादा अगर गैप रखोगे तो मशीन काम नहीं करती है, कंप्रेसर के ऊपर लोड आ जाता है और मशीन फ्रिक्वेंटली फेल हो जाती है। और इसके लिए आपको मिनिमम गैप रखना बहुत ज़रूरी है और मैन्युफैक्चरर जो रेकमेंड करता है उस हिसाब से आप 2 यूनिट के बीच में गैप रख सकते हैं। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट क्या दिया है, हाइट डिफरेंस बिटवीन इंडोर यूनिट एंड आउटडोर यूनिट शुड नॉट बी मोर देन 5 मीटर्स। इसका मतलब जो इंडोर यूनिट लगता है और वो जो आउटडोर यूनिट लगता है, इसके बीच में जो हाइट का डिफरेंस होता है दैट शुड नॉट बी मोर देन 5 मीटर। 5 मीटर से ज़्यादा डिस्टेंस वहाँ पे नहीं होना चाहिए। ऐसा क्यों करते हैं, अगर ये डिस्टेंस बढ़ गया तो ऑयल रिटर्न से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम आ सकते हैं, ओके, या फिर रेफ्रिजरेंट जो है वो लिक्विड रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर में जाने की पॉसिबिलिटी वगैरह होती है, ओके। तो जब हम पाइपिंग सीखेंगे स्प्लिट एसी की तो पाइपिंग में इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन फिलहाल के लिए आप इतना याद रखो कि जो इंडोर और आउटडोर यूनिट है उसमें जो हाइट का डिफरेंस होता है दैट शुड नॉट बी मोर देन, वो 5 मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन टाइम। फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द यूज ऑफ रबर पैड इन स्प्लिट एसी इंस्टॉलेशन। मतलब जो आउटडोर यूनिट होता है उसको जब हम इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पे रबर पैड क्यों यूज करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, व्हाट इज द यूज टू अवॉइड डायरेक्ट सनलाइट ऑन ओडीयू। आउटडोर यूनिट में डायरेक्ट सनलाइट ना आए इसके लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है। थर्ड क्वेश्चन है, व्हाट शुड बी मैक्सिमम डिस्टेंस बिटवीन इंडोर यूनिट एंड आउटडोर यूनिट। इंडोर और आउटडोर यूनिट में मैक्सिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए। और फोर्थ एंड लास्ट क्वेश्चन है, व्हाट शुड बी द मैक्सिमम हाइट डिफरेंस बिटवीन इंडोर यूनिट एंड आउटडोर यूनिट। इंडोर यूनिट और आउटडोर यूनिट में मैक्सिमम हाइट का डिफरेंस कितना होना चाहिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और ऐसे और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय।